बिहार के 12 जिलों में ठनका गिरने की चेतावनी, बारिश का ऑरेंज अलर्ट जारी। पटना समेत बिहार के 12 जिलों में बारिश और ठनका गिरने की चेतावनी दी गई है। मौसम विभाग के अनुसार रोहतास, औरंगाबाद, गया, नवादा और बांका में भारी बारिश को लेकर ऑरेंज अलर्ट और कैमूर, बक्सर, नालंदा सहित अन्य जिलों में ऑरेंज अलर्ट व येलो अलर्ट जारी किया है। पटना में सोमवार को बादल छाए रहेंगे और कुछ इलाकों में बारिश व बिजली गिरने की आशंका है।